गर्मी का मौसम था, जंगल सूख रहा था, पानी की तलाश में जानवर भटकने लगे। एक नन्हा हिरन बार बार गिरता उठता, फिर एक पुराने कुएं तक पहुंचा, लेकिन कुआं सूखा था। वो बैठकर रोने लगा। तभी शेर आया। उसने हिरन से कहा, क्या तू अल्लाह से उम्मीद रखना छोड़ देगा? हिरन बोला, नहीं, पर अब मेरी ताकत जवाब दे रही है। शेर ने कुएं के पास खुदाई शुरू की। थोड़ी देर में मिट्टी से पानी रिसने लगा। शेर बोला, जब इंसान हार मान ले, वही वक्त होता है जब अल्लाह की रहमत आती है, और जो अल्लाह पर भरोसा रखे उसके लिए वह काफी है। चैनल को सब्सक्राइब करें।